अस्सलामुअलैकुम। मैं हकीम सत्तार अहमद अपने यूट्यूब चैनल हकीम सत्तार अहमद से बात कर रहा हूं। दोस्तों, आज जिस नुस्खे की तरफ मैं नुस्खा आपको शेयर करने जा रहा हूं वो नुस्खा है नज़ला, ज़ुकाम, खांसी। दोस्तों, जैसा कि मौसम तब्दील हो रहा है, मौसम की तब्दीली की वजह से जो नज़ला है, ज़ुकाम है, गले की ख़राबी है, ये बीमारी आम होनी शुरू हो गई है। तो दोस्तों, मौसम की तब्दीली, धुआं, गर्द आलूद एरिया, डस्ट वगैरह की वजह से, एलर्जी होने की वजह से जो है लोगों को ये मसला आ सकता है। तो दोस्तों, इसमें क्या होता है, जब किसी को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है तो उसमें सर दर्द, वक़्त से पहले बालों का सफ़ेद हो जाना, क़ुव्वत समाहत का मुतासर होना, नज़र का कमज़ोर होना, दांतों का कमज़ोर होना। तो दोस्तों, नींद में खलल पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये थी इसकी अलामात, जिसकी वजह से बंदे को जिसको ज़ुकाम हो जाता है वो बहुत परेशान हो जाता है। आँखों से पानी आना शुरू हो जाता है, छींकें आती हैं, कंधों में दर्द शुरू हो जाता है, ज़्यादा छींकें आने से परेशानी हो जाती है। तो दोस्तों, मेरा ये नुस्खा इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से आपका जो है सदियों से नज़ला ज़ुकाम जो है चंद ही दिनों में आपको पहले ही खुराक से आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं इस्तेमाल नुस्खे की तरफ जाने से पहले मेरी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि सारी की सारी वीडियो आप लोगों को सब मेरी वीडियो मिल सके और आप किसी भी मालूमात से मिसना कर सकें। दोस्तों, नुस्खे की तरफ चलते हैं। आप नुस्खा नोट फरमा लें। इसमें इस्तेमाल होने वाली चीज़ है, पहली जो चीज़ है वो है काबली हिरड़। हिरड़ का आपने छिलका लेना है, वो 220 ग्राम लेना है। मोटी इलायची आपने 20 ग्राम लेनी है। मिर्च स्याह आपने 20 ग्राम लेनी है। सौंफ जो है आपने 20 ग्राम लेनी है। ये चार चीज़ें जो है आपने 20-20 ग्राम जो है लेकर, काबली हिरड़ का छिलका 20 ग्राम, मोटी इलायची 20 ग्राम, मिर्च स्याह 20 ग्राम, सौंफ जो है वो भी 20 ग्राम, तमाम चीज़ें जो है आपने सफ़ूब बना लेनी है, पाउडर बना लेनी है। तो खुराक इसकी है 3 माशे से 6 माशे हमरा पानी, दिन में 2 से 3 मरतबा। दोस्तों, गले की ख़राबी में, गला साफ़ नहीं है, आवाज़ साफ़ नहीं है, खांसी में, नज़ला ज़ुकाम में, दोस्तों ये मेरी वीडियो जो है ये आपको जो है इन तमाम बीमारियों से निजात दे सकती है। अगर आप मेरा ये नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपको जो है सदियों से नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, आप 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से दोस्तों ये है आपको फ़ायदा देगा और नुस्खा बनाकर आप इससे फ़ायदा लें। तो दोस्तों, इसके साथ जो है अदरक का इस्तेमाल, अदरक का कहवा आपको फ़ायदा दे सकता है। दोस्तों, आपने जो ठंडी चीज़ें हैं जैसा कि मतलब आइसक्रीम वगैरह या ठंडा पानी, ये छोड़ देना है। तो दोस्तों, इसके साथ आप नीम गर्म पानी इस्तेमाल करें, ग्रीन टी का कहवा इस्तेमाल करें, तो अदरक इलायची वाला कहवा इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह आपका जो है ये मसला चंद ही दिनों में ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह।